एक बार की बात है। एक घना जंगल था जहां एक गधा रहता था। वह जंगल बहुत सुंदर था, चारों ओर हरियाली और पेड़ पौधों से भरा हुआ। लेकिन गधा बहुत दुखी था। वह हमेशा थका हुआ और उदास महसूस करता था। उसे लगता था कि उसकी कोई कदर नहीं करता। जंगल के बाकी जानवर उससे ज्यादा ताकतवर और तेज थे। गधा बहुत हीन भावना से ग्रस्त था। उसे लगता था कि वह कभी भी उन जानवरों की तरह नहीं बन पाएगा। एक दिन उसने सोचा, काश मैं भी शेर बन पाता। शेर जंगल का राजा होता है और सब उससे डरते हैं। गधा शेर की तरह ताकतवर और सम्मानित होना चाहता था। शेर बहुत ताकतवर होते हैं, वह सोचता था। शेर की दहाड़ से पूरा जंगल कांप उठता है। गधा भी चाहता था कि उसकी भी ऐसी ही ताकत हो। सब जानवर शेर से डरते हैं। शेर की एक झलक से ही सब जानवर भाग खड़े होते हैं। गधा भी चाहता था कि सब उससे डरें और उसका सम्मान करें। एक दिन गधा जंगल में टहल रहा था। वह अपने विचारों में खोया हुआ था जब अचानक उसकी नजर जमीन पर पड़ी। उसने देखा कि जमीन पर कुछ पड़ा है। वह धीरे धीरे उस ओर बढ़ा और ध्यान से देखने लगा। यह एक शेर की खाल थी। गधा हैरान रह गया। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि उसे ऐसा कुछ मिलेगा। शेर मर चुका था और उसकी खाल वहीं छूट गई थी। गधा बहुत खुश हुआ। उसे लगा कि उसकी मनोकामना पूरी होने वाली है। यह मेरा मौका है, उसने सोचा। गधा बहुत उत्साहित था। उसने तुरंत शेर की खाल को उठाया और उसे पहनने की कोशिश करने लगा। उसे लगा कि अब वह भी शेर की तरह ताकतवर और सम्मानित हो जाएगा। और हम मुपेशी गधा शेर की खाल के पास गया। He sniffed it cautiously, his nostrils flaring as he took in the unfamiliar scent. The lion skin lay there, looking both intimidating and intriguing. बड़ी अजीब सी स्मेल थी, लेकिन गधा determined था। He had a plan. His mind raced with possibilities, and he could almost see the reactions of the other animals. They would be in awe, maybe even a little scared. वो शेर की खाल पहनेगा। He imagined himself walking through the forest, the other animals parting ways in respect and fear. The thought made his heart race with excitement. He would pretend to be a lion. The idea was both thrilling and nerve-wracking. He knew he had to be convincing, or else the plan would fail. सारे जानवर मुझसे डरेंगे, वो सोचकर मुस्कुराया. The thought of being feared and respected brought a wide smile to his face. He could already hear the whispers of admiration. Carefully, he checked if anyone was looking. The coast was clear. He took a deep breath, his heart pounding in his chest. This was it, the moment of truth. वो शेर की खाल में घुस गया. The skin felt heavy and a bit uncomfortable, but he was determined to make it work. It was a little big for him. The lion's skin hung loosely around his frame, making it difficult to move. लेकिन वो जैसे जैसे fit हो गया. He tugged and pulled, adjusting the skin until it fit snugly around him. It wasn't perfect, but it would have to do. उसने पानी के एक puddle में अपना reflection देखा. The water rippled slightly, distorting his image, but he could still see the transformation. I look just like a real lion. वो खुश होकर बोला. His voice was filled with excitement and a hint of pride. He couldn't wait to see the reactions of the other animals. As he walked through the forest, he tried to mimic the majestic stride of a lion. Each step was taken with care, his head held high. The other animals began to notice him. They whispered among themselves, their eyes wide with surprise and a bit of fear. The donkey felt a surge of pride. His plan was working. He was no longer just a simple donkey. He was a lion, the king of the jungle. He decided to try a roar. It wasn't quite as powerful as a real lion's, but it was enough to make the other animals take a step back. The animals backed away, their respect and fear evident. The donkey couldn't believe it. He had done it.
He was the king, if only for a moment. Satisfied, he basked in his newfound glory. For the first time, he felt truly powerful and respected. गधा अब शेर की खाल पहने अलग ही फील कर रहा था. He felt powerful. जैसे ही उसने शेर की खाल पहनी, उसे लगा कि अब वह जंगल का राजा बन गया है. उसकी चाल में एक नया आत्मविश्वास आ गया था. उसने शेर की तरह दहाड़ने की प्रैक्टिस की. It wasn't very convincing. उसने कई बार कोशिश की, लेकिन हर बार उसकी आवाज में वही गधे की खांसी सुनाई देती थी. वो तो बस खांसने जैसा साउंड था. उसकी दहाड़ में वो दम नहीं था जो एक असली शेर की दहाड़ में होता है. लेकिन उसने ध्यान नहीं दिया. उसे लगा कि उसकी शेर की खाल ही काफी है सबको डराने के लिए. उसने अपने आसपास के जानवरों की ओर ध्यान नहीं दिया. He was ready for his grand performance. उसने सोचा कि अब वह जंगल में अपनी ताकत का प्रदर्शन करेगा और सबको दिखाएगा कि वह कितना शक्तिशाली है. वो छाती चौड़ी करके जंगल में घूमने लगा. His head held high. उसकी चाल में एक नया गर्व था, जैसे वह सचमुच का शेर हो. वो चाहता था कि सब उसे देखें. उसने इधर-उधर देखा कि कौन-कौन उसे देख रहा है. उसे उम्मीद थी कि सब जानवर उसकी ओर देखेंगे और डरेंगे. वो चाहता था कि सब उससे डरें. उसने अपने कदम और भी भारी कर लिए ताकि उसकी उपस्थिति और भी डरावनी लगे. He was no longer a simple donkey. अब वह एक साधारण गधा नहीं था. उसकी शेर की खाल ने उसे एक नया रूप दे दिया था. He was the king of the jungle. उसने खुद को जंगल का राजा मान लिया था. उसकी हर हरकत में एक नया रॉयल्टी था, या फिर उसे ऐसा ही लग रहा था. लेकिन असल में वह सिर्फ एक गधा था जो शेर की खाल में छुपा हुआ था. उसकी असलियत से कोई अनजान नहीं था. जंगल के सारे जानवर हैरान रह गए. उन्होंने गधे को शेर की खाल में देखा. उन्हें लगा कि ये तो सचमुच का शेर है. They started running away in fear. हिरण, खरगोश, यहां तक कि बंदर भी डर गए. गधा बहुत खुश था. वो जानवरों के पीछे भागा. He roared at them. उसे लगा जैसे वो दुनिया जीत गया हो. Finally, he was getting the respect he always wanted. वह सबसे शक्तिशाली जानवर था जंगल में. गधा अपने स्वांग में मस्त, केयरलेस हो गया. वह भूल गया कि उसे शेर की तरह एक्ट करना है. वो गधे की तरह चलने लगा. He even flicked his tail like a donkey. बाकी जानवर कंफ्यूजन से देखते रहे. तभी जो नहीं होना चाहिए था वो हो गया. गधे को भूख लग गई. उसने हरी हरी घास देखी. खुद को भूलकर वो जोर से रेंकने लगा. ही हॉ, ही हॉ. उसकी आवाज पूरे जंगल में गूंज गई. जंगल के सारे जानवर जहां थे वहीं रुक गए. उन्होंने उस आवाज को पहचान लिया. It wasn't the roar of a lion. It was the bray of a donkey. धीरे धीरे वो आवाज की तरफ मुड़े. उन्होंने गधे को शेर की खाल में देखा और उन्होंने उसकी रैंक सुनी. सारे जानवर हंसने लगे. They laughed and laughed. वे जमीन पर लौट-पोट हो रहे थे, holding their stomachs. शेर की खाल गधे पर से गिर गई. वह वहां खड़ा था, exposed and embarrassed. गधे को बहुत शर्म आई. He realized his mistake. उसने वो बनने की कोशिश की थी जो वो था ही नहीं. And now everyone was laughing at him. वो गायब हो जाना चाहता था. वो सबसे छुप जाना चाहता था. धीरे धीरे वो चला गया. His head hung low. बाकी जानवरों की हंसी उसके पीछे पीछे आ रही थी. He had never felt so small. He had never felt so foolish. गधा अपने घर पहुंचा, थका हुआ और उदास. उसने पानी के एक पडल में अपना रिफ्लेक्शन देखा. उसने एक गधा देखा. A simple, ordinary donkey. लेकिन इस बार उसे दुख नहीं हुआ. He realized something important. उसे एहसास हुआ कि गधा होना ठीक है. उसे किसी और के होने का दिखावा करने की जरूरत नहीं है. He was happy with who he was. उसने डिसाइड किया कि वो फिर कभी प्रिटेंड नहीं करेगा. उस दिन गधे ने एक बहुत जरूरी लेसन सीखा.
उसने सीखा कि इट इज इंपॉर्टेंट टू बी योरसेल्फ। किसी और के होने का प्रिटेंडिंग करने से यू माइट गेट टेम्पररी अटेंशन, बट इट विल नॉट ब्रिंग यू हैप्पीनेस। बी ट्रू टू योरसेल्फ, बी प्राउड ऑफ हु यू आर, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे दैट इज व्हाट ट्रूली मैटर्स, एंड दैट इज व्हाट विल मेक यू हैप्पी।